नमस्कार, एक और नए सफर में आपका स्वागत है जो पुणे की टॉप मॉनसून डेस्टिनेशंस में से एक है। कुछ नया करने की जिद में हमने इस ट्रिप को पूरा किया लोकल ट्रेन से, जिसकी डिटेल्स जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखें। यहाँ पहुँचने के काफी रास्ते हैं, पर कौन सा रास्ता आपके लिए सेफ और इंजॉयबल रहेगा उसे जानना बहुत जरूरी है। सबसे पहले जानेंगे इस ट्रेक डेस्टिनेशन का नाम, जिसे आप वाटरफॉल ट्रेक भी बोल सकते हैं, और ये है बीसापुर फोर्ट ट्रेक आपके लिए। ये यहाँ पे ऐसा ये ब्रिज आएगा स्टेशन से निकलते ही। आपको अगर याद होगा ये हमारे बचपन में आते थे, अभी भी आते हैं। वहाँ पे आप बादल देख सकते हैं ऊपर, सो ब्यूटीफुल। दिस गर्ल हैज बीन trying to convince me to take her to Visapur and she is the only one. She is the one who makes us late. Look at the way she is running. She wants long, she wants a notebook, she wants eyeliner for trekking also. Chalo, I'm going and I will take you to a very exciting journey today. We are heading towards Visapur. I don't know whether she is coming to join me or not, but I am going. Pankha off karo, pankha patapat. Pani le liya na? She sometimes gets on my nerves. ओके, तो वी हैव रीच द स्टेशन। यहाँ पे आप देख सकते हैं बुकिंग ऑफिस पे बहुत बड़ी लाइन है, बट हम यहाँ नहीं खड़े हैं, हम वहाँ ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन का यूज कर रहे हैं। तो वहाँ से करण को होपफुली टिकट मिल जाए, एंड देयर इज एन अंकल सिटिंग देयर हु हैज फाइनली गिवन अस दी टिकट्स, राइट? Alright, so finally we have been able to catch the local for 9 o'clock in morning, and I was a bit dicey on the possibility of catching it also, but finally everything worked out well in our favor. So here we are. He's talking to Papa, and soon we are going to reveal the place we are going to, and why have we chosen it, how long we have been waiting for it, and how is the journey, which is going to be highly unique and special. We are going to share all the details. So stay tuned to the vlog and enjoy it with us. Finally, our local train journey is over. हम हैं मलवली में, that is one station before Lonavala. Karan has gone to the washroom. यही तो था अभी, ये रहा, ये देखिए, ये आ रहा है। छोटा सा इंजन। डायरेक्ट ट्रेन आपको लोनावला लेकर जाएगी, बट इफ़ यू टेक लोकल ट्रेन तो दैट विल स्टॉप एट मलवली। द अदर ट्रेन्स रिजर्व ट्रेन्स, दे डोंट स्टॉप एट मलवली। पॉइंट नंबर टू, यहाँ से अब हमको जाना है फोर्ट विसापुर, बट वी आर थिंकिंग ऑफ टेकिंग एन ऑप्शन ऑफ अ राइड दैट कैन टेक अस टू द बेस विलेज, टू द बेस पॉइंट फ्रॉम वेयर वी कैन स्टार्ट आवर एक्चुअल ट्रेक टू द फोर्ट। कम विद अस टू विसापुर फोर्ट, लेट्स गो। सो आगे कहाँ से जाना है? So this is how जब आप स्टेशन से निकलेंगे my lovely would look like, and we are going to ask now auto वाला for the same. So जब आप इधर आएंगे तो ये यहाँ पे ऐसा ये ब्रिज आएगा स्टेशन से निकलते, यहाँ का रास्ता इस ब्रिज से होता है। तो हम यहाँ पर पहुँच चुके हैं और ये है हमारा waterfall. Today we have reached Baje Waterfalls. We have visited it before also, but the beauty that it's displaying in the monsoon season is quite exuberant and unmatchable. You can see it for yourself. Just transient, ये हमेशा नहीं रहने वाला है, इसलिए special है। तो अभी हम बस ऊपर waterfall में थोड़ा सा घूमते हैं, right? Yes. And a quick update about how we have reached here. Reaching here, it has the auto person has taken 150 rupees. You can avoid that also because it's hardly 10 minutes distance from the railway station, Baja Caves. Okay, so
let's refresh ourselves in this waterfall and then take you again on the journey that we are going to. Right. So ye ab hum dikhate hain kaise jana hai. Go ahead. Yeah. Move. वहाँ से पानी वो जो एज है ना वहाँ पे वहाँ से चल के इधर आए हैं ऊपर जाने के लिए. You will be amazed to see the proximity at which we are sitting to the waterfall. This is the first time that we have come so close to witnessing a waterfall falling right almost on our heads. Enjoy this view and immerse in it with us. पीछे आप मैंने देख सकते हैं भाजा विलेज है. Because Disha can't get enough of Bisleri at home, she wants to take all the feel from this water ball itself. She's crazy for water. I don't know what she gets from water. Look at her. And the fun part began the moment we sat on the rock closest to where we could get. Fortunately, we are carrying raincoats. So if you're coming to any place in monsoon season, this is an important gear to carry. Now we are leaving. To see which way is it to Visapur. Be with us and enjoy this vlog with us. भाजा वाटरफॉल से निकल गए हम. छोटी सी चाय भी निकले. थोड़ी सी चाय निकले रुके. This is not थोड़ी सी. This is very, very much. This is cutting chai. अच्छा. We usually have it around our office, so she is not aware of it. Cutting chai. और अब हमको आगे जाना है वीसापुर फोर्ट की तरफ. तो हमें पहले सीधा सीधा सड़क पे जाना है और वहाँ से हम वीसापुर की जो मेन एंट्री है दैट इज़ गैमुख खिंड खिंड रोड बेसिकली है जहाँ पे हम जाएंगे. है ना. That has a divergence to Lohagarh also, but we are not heading towards that. हाँ. We need to take a left turn. Right. So ये जो आप देख पा रहे हैं ये पार्किंग एरिया है भाजा केव्स का और यहाँ से हमारी भाजा केव्स जाती है. देखिए ये है डक्कन प्लेट्यू में रहने का. ये क्या है. ये उतरेंगे और ये फिर आगे जाएगा. तो दिस रोड विल लीड यू टू वीसापुर ट्रैक स्टार्ट पॉइंट. अभी कैसे आगे जाएगा ये देखना. हमारे पीछे है भाजा केव्स पार्किंग स्पेस. और 1 2 3 देयर आर मेनी ऑब्जर्वेशंस वी आर मेकिंग व्हाइल ऑन द वे. वहां पे राइस पैडी फील्ड है. हाँ. यहां से हम आए. It finally goes. Raja, finally. Bye. But I was talking about Visapur for trekkers has many options to go to. जो एक हमने आपको बताया भाजा केव से जाता है. It has to be crossed through a jungle. जहाँ हम जा रहे हैं there is no perhaps jungle in on the route. तीसरा route होता है एक पतन village. से होते हुए दैट इज द फार्देस्ट पॉइंट फ्रॉम वीसापुर ट्रैक. सो इफ यू आर न्यू टू दिस प्लेस एंड यू वांट टू हायर एन ऑटो फ्रॉम द रेलवे स्टेशन एंड देयर आर चांसेस दैट दे आर नॉट गोइंग टू टेल यू व्हिच इज द इजीएस्ट वन. सेम थिंग हैपेंड विद अस एंड दे विल ट्राई टू गेट मोर मनी विद द लीस्ट डिस्टेंस. उनके लिए लीस्ट डिस्टेंस है पतन विलेज बट आपके लिए बहुत लंबा पड़ेगा वो चलना एंड कंफ्यूजिंग ऑल्सो. कीप दैट इन योर माइंड व्हेन यू आर हायरिंग एन ऑटो. सो हम आगे बढ़ रहे हैं वीसापुर की तरफ. पूरे बादल हैं. मतलब यहाँ पे आप आओगे ना तो दूर दूर तक अभी भी मुझे वाटरफॉल्स दिख रहे हैं. बोले कितना सुंदर वाटरफॉल है वहाँ. ऐसा लग रहा है जन्नत में आ गया. ये तो यहीं हरित वाटरफॉल. यहीं से शुरू हो गए तो वाटरफॉल्स. इट्स ब्यूटीफुल ना. सच में ऐसा लग रहा है कहाँ आ गए हैं. आसपास वाटरफॉल्स और ऊपर बादल बादलों ने ढका हुआ है. यस ब्यूटीफुल. अभी 1 बज रहा है. बिलीविंग द गूगल मैप्स इट्स अराउंड
अनदर आर वॉक फ्रॉम हेयर टू बीजापुर ट्रैक स्टार्ट पॉइंट, वहाँ एक घंटे में पहुंचेंगे, मतलब दो, वहाँ से ऊपर जाएंगे अराउंड 30-40 मिनट्स, वहाँ पे विल एक्सप्लोर द प्लेस इन अनदर कपल ऑफ आवर्स, नीचे आते आते अनदर टू आवर्स 6:45 अराउंड 7:30 की लोकल वी आर एमिंग टू हॉप ऑन टू to go back to Pune. Look at that. And there's another waterfall while we were sharing our plan with you. Agar aap waterfall aaye to the best way to pay tribute to that waterfall is to stop by that place. Oh my God, look at that. There. It's coming from that height you can. Wahan se niche tak aa raha hai and log people go crazy whenever they spot log waterfall. Yahan pe pani bilkul doodh ke jaisa, jaise Goa mein doodh sagar hai. And let's take this man to water again. One waterfall, second waterfall, third waterfall, and all of them are bringing to a confluence a bigger waterfall. ये मुझे बताता है कि कभी कभी जो चीज़ें पीछे छूट जाती है ना वो कभी कभी खूबसूरत लगती हैं और आपको उनकी याद आती है. यहाँ पीछे केव्स हैं. वाटरफॉल है वहाँ पे. Yes. मजा मतलब चलने में है ना, किसी चीज में नहीं है. ये रेनकोट उतारना करें, गर्मी लग रही है. नहीं नहीं अभी चलो आगे, अभी इसको खुद गर्मी लगी है, अभी कहते हैं चलो उतार देते. नहीं सर मुनवाते ही ओले, वरना मतलब अभी हमने रेनकोट उतारा और अभी बारिश शुरू. फ्रीक्वेंसी ऑफ व्हीकल्स इतनी भी नहीं है, है जरूर. आ गया इधर हो जाओ. ये तो जब से वैष्णो देवी की ट्रैकिंग करी है ना, एक दिन में भवन चढ़ना और करना काफी ऊपर आ चुके हैं हम इस तरीके से. अभी हम देख रहे हैं कितना ऊपर है. आधा घंटा, 2 किलोमीटर. हाँ, किसी भी नोमैड की तरह अब हमने अपना 5 मिनट का बसेरा बनाया है यहाँ पे. और कुछ खाने के लिए निकालना है. क्या है खाने के लिए अपने पास? बिस्किट्स एंड किटकैट. वॉकिंग, अदर पीपल आल्सो वॉकिंग विद अस, यू नो, व्हेन यू गेट टू सी अदर पीपल आल्सो गोइंग द सेम वे, द सेम मोड ऑफ ट्रैवलिंग, यू गेट सम रिस्पाइट इन थिंकिंग दैट यू हैवंट टेकन द रॉन्ग डिसीजन. आई एम नॉट अलोन. ये है मेरे पास. तो ये खा के एनर्जी लेके आगे चलते हैं. सो यहाँ भी मिमका लेने रुके, छोटी सी शॉप. ऐसी छोटी शॉप्स ही मिलेंगी आपको यहाँ पे. थोड़े गाँव गायों के रास्ते से निकल रहे हैं, थोड़ा सा डर लग रहा है, बहुत सारी गायें. काफ़ी ऊपर आ चुके हैं हम भाजा केव से. ये था 4-5 किलोमीटर के करीब. जैसे करण ने बताया हम इधर से आए हैं और यहाँ पे ये जाएगा रास्ता लोहागढ़, और ये है हमारा वीसापुर, और हम यहाँ चल रहे हैं वीसापुर की ओर. चलिए